सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पर फनी साउंड इफेक्ट डालना चाहते हैं तो आपको एक वेबसाइट बता रहा हूँ। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे myinstant.com, यहाँ पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ रहे हैं, आपने इसे सुने भी होंगे। अलग तरीके के साउंड इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे, यहाँ पर डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। चलो अलग तरीके के साउंड इफेक्ट यहाँ पे आपको मिलेंगे। जो भी आप साउंड इफेक्ट लेना चाहते हो वो डिफरेंट टाइप के, जो अभी आप देखते हो वो रील्स में यूज होते हैं। अरे बाप रे, चलो इस टाइप के देखो आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे मिल जाएंगे। आप इनको डायरेक्ट डाउनलोड भी कर सकते हो। कैसे डाउनलोड करोगे वो मैं दिखा देता हूँ। ये आपने देखो डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। क्लिक करना है रुको जरा पर, और नीचे आके यहाँ पे डाउनलोड MP3 पे क्लिक करोगे, आपका डाउनलोड हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।